तो गाइस आप लोग देख सकते हैं कितना तेज बारिश हो रहा है। देखिए पूरा पानी बहने लगा है और हम अपने गेट के पास से वीडियो बना रहे हैं दोस्तों। देखिए वाओ, बहुत ही तेज बारिश हो रहा है, चारों तरफ दिखाई भी नहीं दे रहा है। और इधर देखिए परंतु क्या हाल है, क्या हाल है, बारिश हो रहा है दोस्तों। देखिए बहुत तेज। ये फेंक दें।